ये लोगों का प्यार है जो कि पावर स्टार पवन भैया को देखने के लिए यार बाढ़ का पानी यार क्रॉस करके ट्रैक्टर से लोग आ रहे हैं उनको देखने के लिए। वो बात अलग है कि पवन भैया को यहाँ से आगे जाने नहीं दिया गया क्योंकि आगे रोड पर काफी ज्यादा पानी बह रहा है। आज फिर से हम लोग जवनिया गांव आ चुके हैं। चौथा बार कल्लू भैया के साथ आए थे और 5वां बार पवन भैया के साथ हम लोग आ रहे हैं। और सोन चिड़ैया हजूरी बीच से छूटल हो।